तो हाय फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसमें अभी नई टाइमिंग चेन डाली है, मगर इसमें फिर भी आवाज़ आ रही है। आवाज़ क्यों आ रही है ये भी बताएंगे। एक छोटी सी कमी की वजह से आवाज़ आ रही है। इसका भी इंजन हुआ है हाल ही फिलहाल में 15-20 दिन पहले, और फिर भी इसकी टाइमिंग चेन आवाज़ मार गई। तो हमने इसकी टाइमिंग चेन भी डाली है, मगर फिर भी आवाज़ आ रही है। तो वही बताएंगे आवाज़ क्यों आ रही है फ्रेंड्स। इसका यहाँ से आ रही है फ्रेंड्स, इधर फोकस करो बोल्ट पे। ये आप देख सकते हैं आवाज़ हमारी बंद हो चुकी है, और इसे हम टाइट कर देंगे, आवाज़ हमारी चालू हो जाएगी। ये बोल्ट गलत डाल रखा है फ्रेंड्स, ये बोल्ट हम चेंज कर देंगे, आवाज़ हमारी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं हमने इसका नया बोल्ट लगा लिया और हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई। तो यही बताना था वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। ओके, थैंक यू।